बहुत दूर पहाड़ों के बीच एक छोटा सा गांव था। वहां हर शाम घना कोहरा उतर आता था। लोग कहते थे कि पहाड़ के पीछे वाली पुरानी गुफा में कोई आत्मा रहती है। गांव के बड़े बुजुर्ग बच्चों को डराते हुए कहते, शाम होने से पहले घर लौट आना, वरना गुफा वाली औरत पकड़ ले जाएगी। लेकिन किसी ने उसे कभी देखा नहीं था। एक दिन उस गांव में नई बहू आई, सुमैया। बहुत शांत, मासूम और दयालु। तू हमारे घर के लिए अपशकुन है। हाँ। पति भी शहर में काम करता था और महीनों घर नहीं आता था। सुमैया दिन भर काम करती। एक रात तेज बारिश हो रही थी। आज तू बाहर ही सो जा। सुमैया रोती हुई घर से निकल गई। चारों तरफ अंधेरा। चलते चलते वो पहाड़ों की तरफ पहुंच गई। तभी उसे दूर एक हल्की रोशनी दिखाई दी। वो वही पुरानी गुफा थी। डरते डरते वो अंदर गई। लेकिन अंदर का नजारा देखकर वो हैरान रह गई। गुफा बहुत सुंदर थी। दीवारों पर चमकते पत्थर है और वहाँ एक बूढ़ी अम्मा बैठी थी। अम्मा मुस्कुराकर बोली, आ गई बेटी, मैं तेरा इंतजार कर रही थी। अम्मा ने सुमैया को सूखे कपड़े दिए, गरम खिचड़ी खिलाई। सालों बाद किसी ने उसे प्यार से खाना खिलाया था। सुमैया रो पड़ी। कुछ महीनों बाद गांव में अजीब बीमारी फैल गई। लोग तेज बुखार से बीमार पड़ने लगे। गांव का वैद्य भी हार गया। तभी सुमैया को अम्मा की जड़ी बूटियां याद आईं। हाँ, मेरी प्यारी बहू, चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। मैं बस थोड़ी दुखी हूँ। ये जड़ी बूटियाँ हमारी मदद करेंगी। वो रात भर गुफा में दवाई बनाती रही। सुबह उसने गांव वालों को दवा दी। धीरे धीरे लोग ठीक होने लगे। सभी हैरान थे। हाँ। सास ने पहली बार पूछा, तुझे ये सब किसने सिखाया? सुमैया चुप रही। एक दिन सुमैया जब गुफा पहुंची तो अम्मा बहुत कमजोर थीं। उन्होंने धीरे से कहा, अब मेरा समय खत्म हो रहा है। हाँ, सुमैया रोने लगी। अम्मा मुस्कुराई। मैं कोई साधारण औरत नहीं थी, कभी इसी गांव की बहू थी। सुमैया चौंक गई। हाँ, सालों पहले लोगों ने मुझे भी अपशकुन कहा था। मैंने दुनिया छोड़ दी और इस गुफा को अपना घर बना लिया। तू मेरी तरह मत बतना। घर छोड़ने वाली नहीं, घर बदलने वाली बहू बनना। इतना कहकर अम्मा हमेशा के लिए आंखें बंद कर लीं। अगले दिन सुमैया ने पूरी गुफा फूलों से सजा दी। फिर वह गांव लौट आई। अब लोग उसका सम्मान करने लगे थे। सास भी बदल गई। एक दिन गांव वालों ने पहाड़ के पास छोटा सा जड़ी बूटी केंद्र बनाया। उसका नाम रखा गया गुफा वाली अम्मा।